हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल जावेद। आज मैं आप लोग को ऐसा ऐप है जिससे आप लोग अपने फ़ोन पर ऐसा रिंगटोन लगा सकें जो सुनकर आप लोग, आपके दोस्त, फ्रेंड, फैमिली वाले सब लोग चौंक जाएंगे। ऐसा रिंगटोन है, बहुत अच्छा रिंगटोन है। अगर आप लोग ये वीडियो देखेंगे तो आप लोगों को बहुत सारे रिंगटोन को आप परचेस कर सकते हैं बहुत ईजीली। आप लोग ऐड कर सकते हैं अपने फ़ोन में। तो इसके लिए आप लोग सिंपली एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक बात बता देता हूँ, मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना मत भूलना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो यहाँ पर मैं इस रिंगटोन्स में ऐप को डाउनलोड करूँगा, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। तो सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करूँगा, ऐसा इंटरफेस आएगा, आप लोग देख सकते हैं। तो सिंपली ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर सिंपली येस में दबाएंगे, येस में दबाने यहाँ पर परमिशन देने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पर परमिशन दे दूँगा, परमिशन देने का बैक कर दूँगा। सिंपली बैक करने के बाद फिर से स्टार्ट में दबाऊंगा, तो अलाउ कर दूँगा। तो ऐसा इंटरफेस आएगा, आप लोग देख सकते हैं। अलाउ करने के बाद तभी शायद एड आने वाला है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ऐसा इंटरफेस। तो यहाँ पर देख सकते हैं हेल्प रिंगटोन क्रिएट एल्बम। रिंगटोन में चला जाऊँगा, तो सिंपल रिंगटोन में जाने के बाद ऐड आया, तो ऐड को बैक कर लूँगा। यहाँ पर देख सकते रिंगटोन। तो यहाँ पर आप लोग रिंगटोन में चले जाएंगे। तो रिंगटोन में ये चला गया रिंगटोन। और यहाँ पर आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप लोग जैसे रिंगटोन्स में जाना, रिंगटोन 1, रिंगटोन 2, रिंगटोन 3, बहुत सारे रिंगटोन है। तो सिंपली मैं आप लोगों को सुना भी देता हूँ। यहाँ पर ऐड आएगा, थोड़ा थोड़ा ही सुनाऊंगा। यहाँ पर बहुत सारे रिंगटोन्स है। यहाँ पर आप लोग देख सकते बहुत सारे रिंगटोन हैं। अगर ऊपर में सेट का ऑप्शन है, सेट लिख कर आएगा। यहाँ पर सेट करने के बाद सेट कर सकते हैं, आप लोग इजीली सेट कर सकते हैं। ऊपर में ऑप्शन आ जाएगा। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और सब्सक्राइब करना, साइड के बेल आइकन दबाना मत भूलना। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस। जय हिंद, जय भारत।